रीता जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से आपके लिए मैं लिखा है। शायरी के अगर एक लाइन भी अच्छा लगेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। परछाई आपकी हमारे दिल में है, परछाई आपकी हमारे दिल में है, यादें आपकी हमारी आँखों में है। कैसे भुलाएं हम आपको, कैसे भुलाएं हम आपको, प्यार आपका हमारी सांसों में है, प्यार आपका हमारी सांसों में है। आई लव यू जानू, आई लव यू।